न्यूज प्रहर के प्रायोजक हैं श्री जानकी स्टोर, जस्ट ज्वेलरी, बीएन घाटी फर्नीचर वर्ल्ड, एचडी इंटरप्राइज नियर, स्काई वर्ल्ड, इग्निशुरा मार्बल, श्री बालाजी फैशन हर घर की पसंद, मोहन द फैमिली स्टोर, ट्रेड एंड ट्राई, सुधा उद्योग, बीएन घाटी, मेंस शॉपिंग। सलानपुर के रूपनारायणपुर में झारखंड बंगाल के सीमा पर पश्चिम बर्धवान जिला परिषद संचालित टोल प्लाजा बिना टेंडर के बीते 10 वर्षों से अधिक समय से चल रहा है। इसे लेकर गोवर्धन मंडल एवं अन्य ग्रामीणों द्वारा की गई शिकायत के बाद विवाद बढ़ता दिख रहा है। उन लोगों की मांग है कि सरकार के नियमों का पालन कर टोल प्लाजा को टेंडर कर चलाया जाए, क्योंकि इस प्लाजा से जो राशि एकत्रित की जा रही है वह सरकारी खजाने में नहीं जा रही है। इससे सरकार को भीषण राजस्व का नुकसान हो रहा है। एक आंकड़े पर अगर गौर किया जाए तो 11 साल में अब तक करोड़ों के राजस्व का नुकसान जिला परिषद को हो चुका है। इस राशि से जिला परिषद ग्रामीण इलाकों में विभिन्न विकास कार्य की जा सकती थी। एक आरटीआई ने जानकारी मिली कि 26 नवंबर 2013 से 25 नवंबर 2014 तक यह टोल प्लाजा राज इंटरप्राइज को टेंडर दिया गया था। उस समय 22,50,000 सालाना भुगतान पर यह टेंडर दिया गया था, लेकिन 10 वर्ष बीतने पर भी अभी तक इसके आवंटन को लेकर नया टेंडर नहीं किया गया। जिला परिषद के अध्यक्ष विश्वनाथ बावड़ी की माने तो जब पश्चिम बर्धवान जिला बना उस समय कई संपत्तियों का हस्तांतरण नहीं हो सका, इसलिए कुछ कानूनी अड़चने आ रही है। यही कारण है कि टेंडर नहीं हो पा रहा है। इन अड़चनों को धीरे धीरे सलटाया जा रहा है। संभव है कि टोल प्लाजा का भी अड़चन जल्द खत्म हो जाएगा। जिला परिषद के सलाहकार वी शिवदासन दासू ने कहा कि अगर बिना टेंडर के टोल प्लाजा का संचालन हो रहा है तो क्यों हो रहा है, इसकी जानकारी ली जाएगी या मामला प्रशासनिक है, बोर्ड की बैठक में इस मामले को उठाया जाएगा। टोल टैक्स पार कर लें रूपनारायणपुर टोल टैक्स কত নিল রসিদ দেয় মানে ঝাড়খণ্ড থেকে বাংলায় আসছেন তো চিত্তরঞ্জন স্টেশন ছাড়তে গেছিলাম আমরা এই ডাওয়ার মোড়েই থাকি তো আপনি টোল ট্যাক্স পার করলেন কত টাকা নিল 30 টাকা আমরা 2014 সাল থেকে মানে আন্দোলন করে আসছি আমরা ওখানে টেন্ডারে অংশগ্রহণও করেছিলাম আমরা দেখি যে ওখানে বিভিন্ন বিভিন্ন রকমভাবে টেন্ডার হলো সেই টেন্ডারের মধ্যে জালিয়াতি হয়ে গেল তারপরে আমরা পরবর্তীকালে মাস ডেপুটেশন দিলাম কিন্তু এখনও পর্যন্ত তার কোনো রেজাল্ট আমরা পাইনি এখনও পর্যন্ত কীভাবে ওই টোল ট্যাক্স চলছে কোন মন্ত্রে চলছে আমরা কোনো বুঝতে পারছি না কারণ টোল ট্যাক্স কিন্তু চলছে এবং আমার জানা আছে যে ব্যক্তি পে 2014 সালে দেওয়া হয়েছিল সেই ব্যক্তি 2024 সালে সম্ভবত মারা গেছেন কিন্তু এখনও পর্যন্ত টোল ট্যাক্সটা কিন্তু চলে যাচ্ছে নতুন করে সেই ব্যক্তি মারা যাওয়ার পরে নতুন করে আর টেন্ডার ভেন্ডারও হয়নি কিন্তু টোল ট্যাক্স চলে যাচ্ছে কীভাবে হয় একটা সরকারি একটা সংস্থা এইভাবে কী করে হতে পারে আরটিআই করেছিলাম আরটিআইয়ের সঠিক উত্তর দেয়নি ওরা বলেছিল আমাদের 2013-14 পরে আমাদের কাছে কোনো তথ্য নেই যদি সরকার যে অফিসের মাধ্যমে টোল ট্যাক্সটা চলছে সেই অফিস যদি বলে আমাদের কাছে কোনো তথ্য নেই আরটিআই যদি এই ধরনের জবাব হয় তাহলে আমরা আর কার কাছে যাব বলুন আমার যখন ভাগ হয়েছে তখন থেকে অনেক কিছু ফাইল আমরা কিন্তু ওই জেলা থেকে আনতে পারিনি আস্তে আস্তে আমাদের যে সমস্ত সম্পত্তিগুলো আছে এখন কিছু বাকি আছে যেগুলো সম্পূর্ণ ফাইল এখনও পাইনি আমরা সরকারি সম্পত্তি যদি আমাকে কাউকে দিতে হয় কাউকে লিজ দিতে হয় কাউকে রেন্ট দিতে হয় তাহলে আমার নামে যতক্ষণ না হবে আমি কাউকে এগ্রিমেন্ট করতে পারি না রূপনারায়ণপুর টোল সেটা ওই জেলার সঙ্গে এগ্রিমেন্ট ছিল আমাদের কিছু করিনি আমরা কিন্তু আমাদের একটা সরকারের নিয়ম অনুযায়ী করেছি আমরা যে 10% প্রতি বছর এক্সট্রা বাড়িয়ে ওকে আমরা চার্জ করি সেই মতো ও টাকা আমাদের মাসে মাসে আমাদের টাকা আমাদের অফিস জমা দেয় আমি আপনাকে কথা দিচ্ছেন আগের কই বিনা টেন্ডারে কই জায়গা কাজ চলছেন ও আপনি রূপনারায়ণ চেকপোস্ট বলুন না আর কই জায়গা বলুন আমাকে একটু খুঁজে বার করতে দিন কিছুদিনের মধ্যে আর সরকারে 2 টাকা যা যে জায়গা থেকে আর্নিং আসে যে টাকা থেকে ডেভেলপমেন্ট হয় জেলা পরিষদে তো আমরা ও জায়গা সেই রাখবো আর খাস করে যে আপনার যে রূপনারায়ণপুরে যে টোলে ব্যাপারে বলছেন আপনার আপনারা যে কথা বলছেন ই আমি শুরু থেকে শুনে আসছে আর পাইলে নোটিশ দিয়েছিল জেলা পরিষদ যে পাইলে যে ডিএম ছিল
अपना अरुण प्रसाद जार समय भी अपना एटो टाइट रखे चिलो और जाके गिस्ती जो जो टाका बाकी आचे वो टाका अपना गिस्ती ते देवते बोले चिलो एकुन की होची की ना होची आमी जानी ना ये जो ना आमी किछु बोलते पारछी ना झारखंड में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर मंगलवार को धनबाद जिले के निरसा विधानसभा इलाके में भाजपा उम्मीदवार अपर्णा सेन गुप्ता के समर्थन में कलिया सॉल में भाजपा द्वारा आयोजित एक जनसभा को संबोधित करने पहुंचे मिथुन चक्रवर्ती। निरसा विधानसभा इलाके में चुनावी प्रचार करने पहुंचे भाजपा के स्टार प्रचारक भाजपा नेता मिथुन चक्रवर्ती की भीड़ में किसी ने पॉकेट मार ली। हम बताते चले कि मिथुन चक्रवर्ती को देखने के लिए मौके पर 1000 से ऊपर लोगों की भीड़ उमड़ चुकी थी, जिस भीड़ को संभालने के लिए किसी तरह की ना तो कोई व्यवस्था थी और ना ही कोई सुरक्षा व्यवस्था। यही कारण थी कि लोगों की भीड़ मंच तक पहुंच गई और भीड़ मिथुन दा का एक झलक पाने के लिए उनको फोटो अपने मोबाइल कैमरे में उतारने के लिए धक्का मुक्की तक करने लगी। इसी भीड़ में पॉकेटमारों ने पॉकेटमारी शुरू कर दी और भाजपा नेता मिथुन चक्रवर्ती की ही पॉकेट मार ली। ऐसे में जब घटना की जानकारी मिथुन दा ने भाजपा नेताओं को दी तो भाजपा नेताओं ने भरी मंच में पॉकेटमारों को मिथुन दा का पर्स वापस करने को कहा, पर मिथुन दा का पर्स वापस नहीं मिल पाया, जिस कारण मिथुन दा कार्यक्रम जल्द ही खत्म करके चले गए। और आपसे आग्रह है कि आप कृपया मिथुन दा का पर्स जिसने भी लिया हो, निरसा का संस्कृति ऐसा नहीं है, आप आकर के मिथुन दा का पर्स को लौटा दीजिए। मतदाता सूची में संयोजन संशोधन का कार्य 12 दिसंबर तक चलेगी। आज ADDA कॉन्फ्रेंस हॉल में पश्चिम बर्धवान जिला शासक एस पोन्नावलम की अध्यक्षता में राजनीतिक दलों और अधिकारियों के साथ मतदाता सूची 2025 की विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण प्रारूप SRER का विमोचन किया गया। यहाँ चुनाव OC और अन्य अधिकारी मौजूद थे। इस बारे में जिला शासक पोन्नावलम एस ने कहा कि भारतीय चुनाव आयोग के निर्देशानुसार आज इस जिले में मतदाता सूची को लेकर एक स्पेशल समरी रिवीजन 2025 का आयोजन किया गया। इसके जरिए नए वोटरों का नाम सूचीबद्ध करने, पुराने वोटरों को वोटर कार्ड पर अगर कोई समस्या है तो उसके सुधार के लिए और वोटर लिस्ट से नाम हटाने की प्रक्रिया को लेकर बैठक हुई। यहाँ पर यह फैसला हुआ कि जो नए वोटर है जिसकी उम्र 18 साल हो चुकी है या 1 अक्टूबर 2025 तक जिनकी उम्र 18 साल हो जाएगी, उनका नाम मतदाता सूची में पंजीकृत करने के लिए वह अपने बूथ पर बूथ लेवल ऑफिसर से फॉर्म संग्रह कर सकते हैं। इसके अलावा जिनके मतदाता पहचान पत्र में किसी प्रकार की त्रुटि है वह भी आवेदन कर सकते हैं और अगर किसी मतदाता की मृत्यु हो गई है तो उसका नाम हटाने की प्रक्रिया भी की जाएगी। सोमवार से शुक्रवार तक दोपहर 2 बजे से 4 बजे तक तथा शनिवार और रविवार को सुबह 11 बजे से 4 बजे तक BLO बैठेंगे। इसके अलावा वह ऑनलाइन भी आवेदन कर सकते हैं। ये सारी प्रक्रिया 12 दिसंबर तक चलेगी। ECA निर्देश अनुजाई स्पेशल समरी रिविजन ऑफ फोटो इलेक्टोरल रोल 2025 एटा आज तक स्टार्ट हो छे। एटा फॉर्म नेवर लोगों देखे जेटा न्यू वोटर नतुन वोटर जेटा 18 बच्चर हो छे अथवा 1 अक्टूबर 2025 अवधि जेटा 18 बच्चर होते छोड़े छे নতুন ভোটাররা আমাদের BLO-র কাছে বুতে বুতে বসবে। প্রতিদিন 2 থেকে 4 পর্যন্ত বসবে, যেদিন স্যাটারডে সানডে 11 থেকে 4 পর্যন্ত বসবে, ওদের কাছে দিতে পারে নিজের বুথ এরিয়া। এটা ছাড়াও অনলাইনে আমাদের ওয়েবসাইটগুলো আছে, ভোটার হেল্পলাইন মোবাইল অ্যাপ্লিকেশন আছে আর voters.eci.gov.in এটা আছে অনলাইন পোর্টালে জমা দিতে পারে। নতুন ইনক্লুশন ছাড়া যেটা নতুন ভোটার ছাড়া যাদের কারেকশন দরকার আছে, শিফটিং দরকার আছে, এগুলোও আবেদনটা করতে পারে। আসানসোল আর পুরো পশ্চিম বর্ধমান জেলে মে জনসন বাথরুম কা একমাত্র এক্সক্লুসিভ শোরুম সুধা উদ্যোগ। হামারে ইহা আপ পায়েঙ্গে জনসন বাথরুমস কে আধুনিক আর স্টাইলিশ বাথরুম ফিটিং কালেকশন, স্যানিটারি ওয়্যার, ফসেট, কিচেন সিঙ্ক, বাথ ক্যাবিনেট, শাওয়ারস, ওয়াশ বেসিন আর অন্য জরুরি চিজে। আগর আপ বনা রে নয়া ঘর ইয়া ফির কর রে হে রেনোভেট তো ফির দের কিস বাত কি, চলে আয়ে সুধা উদ্যোগ
सुधा उद्योग ऑपोजिट गोराई मंसर नियर पोस्ट ऑफिस एसपी गोराई रोड आसनसोल। शाना मोड़ स्थित प्रतिष्ठित अंग्रेजी माध्यम के आसनसोल नॉर्थ पॉइंट स्कूल में नर्सरी से क्लास 9वीं और 11वीं के लिए प्रवेश खुला है। ऑनलाइन नामांकन की भी सुविधा। स्कूल में सारे आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध हैं। एयर कंडीशन कंप्यूटर लैब, एयर कंडीशन ऑडिटोरियम, स्विमिंग पूल, पूरे स्कूल कैंपस में सीसीटीवी निगरानी, स्कूल ट्रांसपोर्ट की भी सुविधा। संपर्क करें आसनसोल नॉर्थ पॉइंट स्कूल में। फर्नीचर वर्ल्ड शुद्ध नाम ही नहीं, सत्य फर्नीचर वर्ल्ड। एक ता दुटो नहीं, चारटे फ्लोर ही शुद्ध शुद्ध एक्सक्लूसिव फर्नीचारे सम्भार पाबेन। प्रत्येक फ्लोरे आछे चोख धाधानो फर्नीचारे विशाल सम्भार, ताओ आबार 20% छाड़ेर साथे। आसनसोल में विवाह की खरीदारी यानी बीएन घाटी आपके जीवन के सबसे सुंदर पलों का साथ निभाए। बीएन घाटी विवाह के लिए बनारसी साड़ियों का विशाल भंडार। बीएन घाटी पुरुषों के लिए आकर्षक डिजाइन वाली शेरवानी सूट स्टाइलिस्ट कुर्ता का कलेक्शन, युक्तियों के लिए बारीक कढ़ाईदार लहंगा चोली इत्यादि, यानी वन स्टॉप शॉपिंग डेस्टिनेशन फॉर ऑल वेडिंग सीजन। आसनसोल ही नहीं दक्षिण बंगाल में 70 सालों का सबसे प्रतिष्ठित वस्त्र विक्रेता बीएन घाटी, जीटी रोड आसनसोल। इस त्योहार के मौसम में श्री जानकी स्टोर लेकर आया है स्टाइलिश परिधानों का विशाल भंडार। साड़ी, लहंगा, सूट पीस या फिर रेडीमेड गारमेंट, शेरवानी, टी शर्ट, जीन्स, हर तरह के फैशनेबल कपड़ों के लिए पधारे श्री जानकी स्टोर, मुंशी बाजार आसनसोल। आसनसोल के प्रसिद्ध वस्त्र प्रतिष्ठान बीएन घाटी का बीएन घाटी मेंस शॉपिंग अब सज धज कर तैयार है नए रूप में। पुरुषों के शादी विवाह के परिधान का विशाल भंडार, शेरवानी, कुर्ता पैजामा, जोधपुरी सूट, साफा, पगड़ी से लेकर रंग बिरंगे ब्लेजर तक। तो अगर आपको करना है विवाह के परिधानों की खरीदारी, चले आइए आसनसोल नगर निगम कार्यालय के विपरीत बीएन घाटी मेंस शॉपिंग, जीटी रोड आसनसोल। दुर्गापुर में महिला कोऑपरेटिव बैंक की नामांकन के दौरान मंगलवार को भारी हंगामा हुआ। सीपीएम ने नामांकन में बाधा देने का आरोप लगाया, सड़क जाम कर विरोध जताया। इस घटना से तनाव फैल गया। वहीं सिटी सेंटर बस स्टैंड इलाके में काफ़ी देर तक सड़क जाम रहने के कारण सीपीएम समर्थित महिला उम्मीदवार अपना नामांकन पत्र दाखिल करने के लिए पास के महकमा शासक कार्यालय के सामने एकत्र हुई, जहां पुलिस ने 33 सीपीएम समर्थित उम्मीदवारों को रोक दिया, जिससे वह एसडीओ कार्यालय में प्रवेश फिर नामांकन जमा करने में विफल रहे। इस बीच नामांकन पत्र जमा करने की समय सीमा 2 बजे समाप्त हो गई। सीपीएम कार्यकर्ताओं को अपना नामांकन पत्र जमा किए बिना वापस लौटना पड़ा। इसके साथ ही सभी 33 सीटों पर टीएमसी समर्थित प्रत्याशी की जीत तय हो गई है, सिर्फ आधिकारिक घोषणा बाकी है। वहीं तृणमूल नेत्री असीमा चक्रवर्ती ने कहा कि पुलिस प्रशासन ने विपक्षी उम्मीदवारों को लाइन में खड़े होने के लिए कहा, उन्होंने ऐसा नहीं किया, बल्कि उन्होंने रास्ता जाम कर दिया। हमारी पार्टी के किसी भी व्यक्ति ने उन्हें नहीं रोका, ना ही उन्हें परेशान किया। यह कोऑपरेटिव विरोधी शून्य हो गया है। सभी 33 सीटों पर टीएमसी समर्थित प्रत्याशी की जीत तय हो गई है, सिर्फ आधिकारिक घोषणा का इंतजार है। तृणमूल गुंडा वाहिनी दीते दिलो ना पोषा प्रशासन चुप करे दाड़िए देख लो कोनो किछु करलो ना। আমাদের নমিনেশন ফাইল চেনে ছিড়ে দিল যারা গিয়েছিল, মোবাইল কেড়ে নিল। এই গুন্ডা বাহিনীকে তখন হচ্ছে তৃণমূলের প্রশাসন কিন্তু কিছু করলো না আমাদেরকে। কিন্তু যে আমরা বলেছিলাম পুলিশ প্রশাসনকে যে আমাদেরকে নমিনেশনটা করার ব্যবস্থা করে দিন, সেটাও ওনারা কিন্তু করেন। ডিজিটাল এরিয়ার মানে ডিজিটাল মিডিয়ার এটা এখন যুগ, আপনারাও জানেন, সবাই জানেন। আর ডিজিটাল মিডিয়া কত ফাস্ট, তাহলে নিশ্চয়ই ফুটেজ থাকবে কোথাও যে কোথায় কে কেড়েছে ফর্ম আর কোথায় কাকে কে ধাক্কা দিয়েছে, হ্যাকল করেছে। বরঞ্চ তারা যে রাস্তায় বসে গেছিল লাইনে না দাঁড়িয়ে, কেননা তারা জানেন যে মানুষের বিচার তাদের প্রতি পজিটিভ না, সেই কারণে তারা এখানে না দাঁড়িয়ে লাইনে, আমরা তো ছেড়ে দিয়েছিলাম আর দাঁড়ান দাঁড়ানে সে লাইনে।
आज जिला टास्क फोर्स की तरफ से आसनसोल और बनपुर के बाजारों में निरीक्षण किया गया। इन्होंने यहां पर आलू प्याज सहित सभी सब्जियों की कीमतों के बारे में जानकारी हासिल की। इस बारे में एग्री मार्केटिंग पश्चिम बर्धवान जिले के एक अधिकारी ने बताया कि जिला शासक के निर्देश पर आज आसनसोल और बनपुर दोनों बाजारों में निरीक्षण किया गया। यह देखा गया कि आलू सहित अन्य सब्जियों की कीमतों में काफ़ी कमी आई है। सर्दी के मौसम की सब्जियों की आपूर्ति में वृद्धि होने से प्राइस में कमी आई है। प्याज की कीमत अभी भी थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन उम्मीद है कि आने वाले 10 से 15 दिनों के अंदर सभी सब्जियों की कीमत काफ़ी कम हो जाएगी। हालांकि हमने इस बारे में जब एक ग्राहक से बात की तो उन्होंने कहा कि सब्जियों की कीमत अभी भी ज़्यादा है, खासकर अगर कोई ग्राहक कम मात्रा में सब्जी खरीद रहा है तो उससे ज़्यादा कीमत ली जा रही है। ऐसे में सब्जियों की कीमत 50 रुपये प्रति किलो के आसपास है, लेकिन अगर कोई कम मात्रा में सब्जी खरीद रहा है तो उससे ज्यादा कीमत ली जा रही है। बाजारे देखलाम मोटामुटी गड़पड़ता सब्जी दाम अनेकटा कमे दिखे एस, तब दो आइटेम एक दाम बेसी आछे। आलुर क्षेत्र स्टेबल आछे, पेंयाजेर दाम एक बेसी आछे। तो अन्यान्य सब्जिर मध्य जेमन काँचा लंका बा टमाटो एगुलो जथेष्टई दाम कमे गेछे। बाजारे देखलाम अनेकेर संगे कथा बोल्लाम, क्रेता बिक्रेता सबार संगे कथा बोल्लाम जे एगुलोर अ्यारेवल बाड़छे, जेटा शीतेर सब्जी তার অ্যারাইভাল বাড়ছে, ফলে দাম কিন্তু আজকে দুটো বাজারেই দেখলাম দাম কিন্তু নিম্নমুখী আছে। আরে দেখুন, এক কিলোর দাম বলছে 60 টাকা 80 টাকা 50 টাকা, 250 নিতে গেলে সেখানে বলছে 60 টাকা 15 টাকা 20 টাকা, 250 নিতে গেলে 20 টাকা। इस त्योहारों के मौसम में अपने पैरों को बनाएं सुंदर और आकर्षक स्ट्रॉप ऑन के स्टाइलिश जूतों, कैनवास और चप्पलों के साथ मजबूत टिकाऊ और आरामदायक। तो देर ना करें, चले आए स्ट्रॉप ऑन के एक्सक्लूसिव शोरूम में SD इंटरप्राइज नियर राहलेन जीटी रोड आसनसोल। अगर आपको चाहिए अत्याधुनिक साइकिल या फिर जिम के उपकरण तो चले आइए सुधा उद्योग का ट्रैक एंड ट्राई, पश्चिम बर्धमान जिले का एकमात्र शोरूम आसनसोल के चेली डंगाल में। यहाँ मिलेंगे PSA, हरकुलस, रेडियो, मोन्ट्रो, मैक्स सिटी, आई बाइक, साथ ही ट्रेड में एक्सरसाइज बाइक, होम जिम इत्यादि। ट्रेड एंड ट्राई चेली डंगाल आसनसोल। पर्व त्योहार हो या शादी विवाह, हर मौके के परिधान के लिए पधारे मोहन दी फैमिली स्टोर। पारंपरिक ड्रेस के साथ लेटेस्ट ट्रेंड के कपड़ों का विशाल भंडार, यहां मिलेंगे कपड़ों के साथ कॉस्मेटिक और बैग्स भी। किफायती दर लेकिन उम्दा क्वालिटी, इसलिए हर उम्र और हर वर्ग के लोगों के लिए पसंद बना मोहन दी फैमिली स्टोर, जो है शिल्पांचल का एक ट्रस्टेड ब्रांड। अगर आप रहना चाहते हैं फिट तो ले आइए पश्चिम बर्धवान के सबसे बड़े फिटनेस स्टोर स्काई वर्ल्ड से ट्रेडमिल, एक्सरसाइज साइकिल, क्रॉस ट्रेनर और मसाजर। यहां होम जिम, रॉड, डंबल, प्लेट, रबर मेट समेत सभी फिटनेस एसेसरीज मिलते हैं। कॉलेज, अस्पताल और रेसिडेंशियल सोसाइटी में जिम सेटअप के लिए भी संपर्क करें। हमारा पता स्काई वर्ल्ड नियर राहलेन मोड़, जीटी रोड, आसनसोल। के घर को शानदार बनाने के लिए पधारे दक्षिण बंगाल की सबसे बड़े मार्बल शोरूम विघ्नेश्वरा मार्बल्स में। यहाँ मिलेगा इटालियन मार्बल का विविध और विशाल भंडार, साथ ही आप पाएंगे ग्रेनाइट का ह्यूज स्टॉक। यहाँ आपको मिलेगा सुंदर और आकर्षक हैंडीक्राफ्ट आइटम, मार्बल की मूर्तियाँ और मंदिर, बाथरूम फिटिंग के नए नए कलेक्शन। हमारे शोरूम में है सोमानी स्टूडियो, जहाँ मिलेगी सोमानी स्टाइल की लेटेस्ट डिजाइन। तो पधारे विघ्नेश्वरा मार्बल, घाघरवड़ी मंदिर के विपरीत, NH2 आसनसोल। जब जीवन की हो नई शुरुआत तो श्री बालाजी फैशन है आपके साथ। ब्राइडल एथनिक वेयर के लिए आसनसोल में जाना माना नाम श्री बालाजी फैशन। दुल्हन के लिए खूबसूरत रंगों का लहंगा और आकर्षक गाउन, दुल्हन की बहन को खूबसूरत बनाए लहंगा फ्रॉक, दुल्हे के लिए मान्यवर के विविध रंगों वाले शेरवानी एथनिक वेयर, फैशनेबल मेन सूट से मिले दूल्हे के भाई को नया लुक, वेडिंग और पार्टी के लिए कढ़ाईदार बनारसी और सिल्क साड़ियाँ। तो देर किस बात की, आज ही आए श्री बालाजी फैशन, हर घर की पसंद, जीटी रोड अपोजिट सुभाष सिनेमा, आसनसोल। बेहतर कारीगरी और शुद्धता से भरपूर गहनों के लिए पधारे जस्ट ज्वेलरी। हीरे, सोने और चांदी के गहनों का एक्सक्लूसिव शोरूम, कम मेकिंग चार्ज पे बेहतर कलेक्शन, भरोसे का दूसरा नाम जस्ट ज्वेलरी। हीरे के गहनों का विशेष कलेक्शन, चाचे परखे प्रमाणित हीरे, 100% खरीद वापसी। जस्ट ज्वेलरी, आश्रम मोड़ और बस्तीन बाजार, आसनसोल। जस्ट ज्वेलरी, यानी आपके सुंदर पलों का साथी।
आसनसोल नगर निगम में आज मेयर विधान उपाध्याय की अध्यक्षता में उनके चैम्बर में सभी बोरो चेयरमैन की एक बैठक हुई। यहां सभी बोरो चेयरमैन के अलावा डिप्टी मेयर अभिजीत घटक, वसीमुल हक, MMIC गुरदास चटर्जी तथा आसनसोल नगर निगम के अधिकारी उपस्थित थे। बैठक के बारे में जानकारी देते हुए मेयर विधान उपाध्याय ने कहा कि त्योहारों का मौसम बीत चुका है, जो लंबित कार्य पड़े हुए हैं उनको किस तरह से पूरा किया जाए इस पर चर्चा हुई। उन्होंने कहा कि DVC पानी नहीं छोड़ रहा है, इस वजह से पानी की किल्लत हो गई है। आज की बैठक में इन समस्याओं पर विचार हुआ और किस तरह से इनका निराकरण किया जाए इस पर मंथन हुआ। आसनसोल नगर निगम की एक टीम ने आज निगम के विभिन्न स्वास्थ्य केंद्रों का दौरा किया। डिप्टी मेयर वसीमुल हक के नेतृत्व में इस टीम ने 31 नंबर वार्ड के बेलडंगाल स्वास्थ्य केंद्र का दौरा किया और यहां के कर्मचारियों से बात की। उन्होंने मरीजों को किस तरह से सेवा दी जा रही है उसका जायजा लिया। साथ ही उन्होंने स्वास्थ्य केंद्र में मिलने वाली अन्य सुविधाओं का भी निरीक्षण किया। इस बारे में वसीमुल हक ने कहा कि आज नगर निगम की एक टीम ने निगम के विभिन्न स्वास्थ्य केंद्रों का निरीक्षण किया। 31 नंबर वार्ड के बेलडंगाल स्वास्थ्य केंद्र आकर उन्होंने देखा कि यहां पर सारी मेडिकल सुविधाएं उपलब्ध है। आज यहां करीब 70 मरीजों का चेकअप किया गया, गर्भवती महिलाओं का भी चेकअप किया गया, ब्लड टेस्ट हुए, अन्य जांच हुए, इसके अलावा दवा भी सही ढंग से दिए गए। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री ममता बनर्जी जिस तरह से लोगों के स्वास्थ्य सेवा पहुंचाना चाहती है उसमें काफी हद तक सफलता मिली है। आज के दिन का रोड पर 70 पेशेंट हुए छे नितु एंटीनेटल चेकअप जे गर्भवती मां दे होय कि छोटा फलो তার টেস্ট হয়েছে ব্লাড মেডিসিন সব ঠিকঠাক আছে সেটা আমাদের যাতে মানুষকে পরিষেবা যেটা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী একদম সাধারণ মানুষের কাছে গিয়ে যে স্বাস্থ্য পরিষেবা দিতে চাইছেন সেটা আপ্রান্ত চেষ্টার মধ্যে আমরা কিছুটা কাছাকাছি পৌঁছে গেছি। নিউজ প্রহর কে প্রায়োজক হ্যাঁ শ্রী জানকী স্টোর, চেস জুয়েলারি, BN ঘাটি फर्नीचर वर्ल्ड, SD इंटरप्राइज नियर, स्काई वर्ल्ड, इग्निशुरा मार्बल, श्री बालाजी फैशन हर घर की पसंद, मोहन द फैमिली स्टोर, ट्रेड एंड ट्राई, सुधा उद्योग, DN घाटी, मेन्स सॉफी।